दोस्तों, अगर आप कभी जंगल या खेत में घूम रहे हो और अचानक एक तीव्र गंध आपकी नाक तक पहुंचे तो सतर्क हो जाइए। हो सकता है कि आपने 5 रंगी फूल देख लिया हो। इस फूल की पंखुड़ियां 5 अलग अलग रंगों की होती हैं, इसलिए इसे 5 रंगी फूल कहा जाता है। लेकिन कुछ लोग इसे बदबूदार फूल भी कहते हैं क्योंकि इसकी तेज गंध चौंका सकती है। गाँव के बुजुर्ग इसका इस्तेमाल गाय और भेड़ों की खाल साफ करने के लिए करते हैं और जब इसका फल पकता है तो यह नारंगी और काले रंग का हो जाता है। ध्यान दें, इसकी शाखाओं पर छोटे छोटे कांटे होते हैं जो चुभ सकते हैं। अगर आप इसे इकट्ठा करना चाहते हैं तो पहले कैंची से शाखा काटें, फिर फूल और पत्तियां अलग करें। इसे अच्छे से सुखाने के लिए एक छन्नी पर फैला दें। तो दोस्तों, अगर आपको कभी ये अनोखा